चलो दोस्तों यहाँ पर कुछ रोने की आवाजें आ रही थी, तभी एक व्यक्ति जाकर देखता है और वहां पर 3 पपीज लोग के साथ चिपके हुए थे और ये बहुत ही दर्दनाक हादसा था। ये आदमी जल्दी से रेस्क्यू टीम वालों को बुलाता है और रेस्क्यू टीम वाले बिना देरी किए हुए अपने ट्रीटमेंट में लग जाते हैं और बड़े जुगाड़ से इन पपीज को निकालने में लग जाते हैं। पहले तो ये एक पपीज को निकालते हैं और उसके बाद दूसरे पपीज को निकालते हैं और फिर तीसरे पपी को, और उसके बाद अपने साथ कंबल में लपेट कर ले जाते हैं और जल्दी से इनके ट्रीटमेंट में लग जाते हैं। लुक काफी हार्ड थी पर काफी मुशक्कत के बाद पपीज के शरीर से लुक भी निकाल देते हैं और ये भले इंसान पपीज की माँ को भी ढूंढ लाते हैं। दोस्तों इन भले आदमी के लिए 1 लाइक तो बनता है।